नमस्कार। मेरा नाम रोथिन दास है। मैं पश्चिम बंगाल का रहने वाला हूँ। मेरा कमर दर्द पिछले 6 महीना से दर्द ठीक नहीं हो रहा था। मैं बहुत डॉक्टर के पास गया, दवाई खाया, कम से कम बहुत पैसा खर्चा भी किया। उसके बाद किसी ने बताया यह का बारे में, तो मैं उसके बाद मैं आया, आके थेरेपी लिया। अब मेरा बहुत आराम है पहले से। अभी तो 4 दिन थेरेपी लिया, अब बहुत आराम है। अम, किसी का अगर किसी का कमर दर्द है, कुछ दिक्कत है, यहाँ पे आ सकते हो।